नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं सरिता आज आपके लिए लेके आई हूँ गले एवं फेफड़ों में जमी हुई बलगम को कैसे आसानी से निकाला जा सकता है। इसके लिए बहुत ही आसान और रामबाण घरेलू उपचार लेके आई हूँ। दोस्तों, आपने देखा होगा बदलते मौसम के कारण हमें सर्दी, जुकाम और खांसी का सामना करना पड़ जाता है, जिसके कारण हमारे गले और छाती यानी फेफड़ों में बलगम जमने लग जाती है, हमें सांस लेने में दिक्कत होती है। तो इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए दवाइयों का और कफ सिरप का भी प्रयोग करते। इससे कुछ हद तक तो फायदा होता है, लेकिन ज्यादा फायदा नहीं होता। तो इसके लिए मैं बहुत ही आसान और घरेलू उपचार लेके आई हूँ, जिसे आजमा के आप अपनी जमी हुई बलगम को आसानी के साथ बाहर निकाल सकते हो। अगर बलगम बाहर नहीं निकलती तो इससे जाके हमें आगे बहुत ही परेशानी का सामना करना पड़ता है और ये बलगम आगे चल के एक नया रोग का रूप ले लेता है। दोस्तों, आपको इस नुस्खे को बताने के लिए जो सबसे पहली चीज चाहिए आपको लेनी है हल्दी लेनी है। दूसरी चीज जो लेनी है आपको अजवाइन लेनी है और तीसरी जो चीज लेनी है आपको ये सोंठ है। सोंठ लेनी है आपको तीसरी चीज। और इसके बाद पिसी हुई हल्दी मेरे पास रखी हुई है और मैंने ये अजवाइन पाउडर बना रखा है। अजवाइन पाउडर लेना है आपको। उसके बाद सोंठ का पाउडर बना लिया है, सोंठ पाउडर। और आपको हनी यानी शहद लेना है। अब आपको इसको बनाना कैसे वो मैं बता देती हूँ। आपको इन तीनों चीजों को 20-20 ग्राम लेना है। 20 ग्राम आपको सोंठ पाउडर लेना है, 20 ग्राम आपको अजवाइन पाउडर लेना है और 20 ग्राम आपको हल्दी लेनी है। और उसके बाद आपको जब इसका प्रयोग करना है, इस नुस्खे को आजमाना, तो आधा चम्मच आपको अजवाइन लेनी है, आधा चम्मच आपको हल्दी पाउडर लेना है और आधा चम्मच आपको सोंठ लेना है। इन तीनों चीजों को मिक्स करके अब इसमें आधा चम्मच आपको शहद लेना है। आपको आधा चम्मच आपको इसमें शहद लेना है और आपको इसको मिला लेना है। ये मिश्रण आपका तैयार हो गया है। इस मिश्रण को आप चाटना है। इससे आपकी सर्दी, जुकाम, खांसी की जो भी समस्या है, जमी हुई बलगम वो बाहर निकलने लग जाएगी। आपको इसका प्रयोग करते रहना है। आपको इसका प्रयोग 5 से 6 दिन तक करते रहना है और आपकी जो जमी हुई बलगम है वो निकल जाएगी। तीनों मिश्रण को आधा चम्मच लेना है। आधा चम्मच आपको शहद के साथ मिला के आपको 3 टाइम इसका प्रयोग करना, सुबह, दोपहर और शाम। आप जब इसका प्रयोग करते हो तो आपकी जो बलगम है वो पहले दिन से ही निकलना शुरू हो जाएगी। तो दोस्तों, आप इस प्रयोग को जरूर करना। ये बहुत ही फायदेमंद है और आपको बहुत फायदा होगा। आप जरूर इस नुस्खे को आजमाइए। आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। जो लोग नए हो वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।